गाइस अस्सलाम वालेकुम। सो हम आज जा रहे हैं शीज़ा का बक्का लाने के लिए। शीज़ा कितने बक्के अपने? और लेट्स स्टार्ट। और हमारे साथ में आ रहे हैं हमारे मारूफ भाई और हमारे माइब भाई और हमारे दुबई रिटर्न सऊदी रिटर्न फराज भाई, और साथ में हमारे 2-3 लोग और हैं, लेकिन आज थोड़ा लेट हो गया। मुदस्सिर भाई ने हमको लड़की दे दी है, तो अब हम जा रहे हैं उनको उठाने के लिए, फिर वहाँ से चलते हैं इंशाल्लाह। शुएब भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शीश भाई क्या बोल रहे हैं, सब खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। शुएब भाई क्या प्लान फिर अभी बताओ। तो आज का प्लान ऐसा है कि अभी हम हैं हजरत गैबन शाह वली रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाने पे अंबरनाथ। अभी हम निकल रहे हैं पड़गा शीश भाई का बकरा लाने 2026 ये साल का माशाल्लाह। ये बार की खास बात ये है, ये बार आप लोग गेस कीजिए ये बार कितने बकरे, ये मैं सस्पेंस खोलूँगा नहीं अभी। ये बार है काफ़ी अच्छे बकरे माशाल्लाह। अभी हम लोग फार्म पे जा रहे हैं, पूरी हमारी गैंग पूरी रेडी है, कार भी रेडी है, बस एक बंदे का वेट कर रहे हैं, हमारे मुदस्सिर भाई जिसने लड़की दी है ना, जिसने लटकी दे दी है। वो भी हम लोग जा रहे थे इवनिंग में 4 बजे, अभी तक हम लोग रिटर्न भी आ जाते थे, लेकिन वो अभी टेम्पो लेके आ रहे हैं तो उनका वेट कर रहे हैं, बस निकलेंगे। दुआ कीजिए सफ़र में आसानी हो और हम आए बकरे लेके, फिर मिलते आगे का व्लॉग कंटिन्यू करें इंशाल्लाह। क्या हो रहा? कुछ नहीं हो रहा, बस तेरी मेरी हो रही है मेरे से दिमाग की। क्या हो गया? मुदस्सिर भाई ने जो लटकी दी है ना भाई, दिमाग खराब हो गया भाई ऐसा बंदा भाई। आप भी अभी अगर कुछ बोलो तो अगले पल में भूलने वाला, उससे बड़ा भूलो तो सारा मैंने जिंदगी में नहीं लेगा। हाँ ना, देवनार की पूरी रात हम लोग बोल रहे हैं कि मंडे शाम में जाने का है, 3 बजे जाने का है, 4 बजे 5 बजे निकलने का है। बंदा सुबह में बोल रहे कि मेरे को लगा ट्यूसडे जाने का है। क्या बोलने का? ये क्रॉसिंग के अभी इंशाल्लाह ताला, ये क्रॉस करने के बाद में अपना फार्म आएगा इंशाल्लाह ताला, क्लासिक फार्म, गोट फार्म, जहाँ पे अपने शीश भाई के प्यारे प्यारे बकरे शीश भाई ने रखे हुए। जज़ाकल्लाह भाई जज़ाकल्लाह। कर रहे, वेट कर रहे, अभी निकलेंगे इंशाल्लाह यहाँ से। पीछे आ रहे मुदस्सिर भाई टेम्पो लेके। भाई हमारा सोता हुआ बंदा देख लो। ये बंदा बहुत थक गया है भाई। मुदस्सिर भाई के साथ में हम लोगों ने एक भारी शूटर रखे थे भाई, हमारे मारूफ भाई। वो तो और अगर है। वो ऐसा गाना कभी गाते हैं मुदस्सिर भाई चला रहे, मस्त कभी मारूफ ताने चले जिंदगी बनाने। अल्लाह। चलो भाई अभी ये गेट खुलेगा, वैसे हम निकलेंगे इंशाल्लाह। गाइस हम लोग आ चुके हैं, हम लोग यहाँ पे एडिलाइट फीड मार्ट, पड़गा फीड मार्ट पे रुके हैं बकरों के लिए खाना लेने के लिए। देखते हैं, यहाँ से खाना लेते हैं और फिर आगे चलते हैं इंशाल्लाह। हम लोग एडिलाइट ये जो गोट फार्म की सप्लीमेंट की दुकान है वहाँ पे पहुँचे हैं। शीश भाई के बकरों के लिए हम लोग अनाज ले रहे हैं, जो भी सप्लीमेंट रिक्वायर्ड है वो खरीद रहे, हमारे बकरों के लिए भी खरीद रहे। माशाल्लाह बहुत अच्छा मेंटेन किया लोगों ने, सभी जो भी रिक्वायरमेंट की चीज़ें हैं यहाँ पे अवेलेबल है। सादिक भाई क्या ले रहे? हरी पत्ती एडिलाइट से ले रहा हूँ। ये देखिए अनाज में, मतलब मिक्स फूड में सप्लीमेंट माशाल्लाह बहुत ही अच्छी क्वालिटी की जो भी ग्रेन्स वगैरह अवेलेबल है यहाँ पे। जज़ाकल्लाह भाई। मार्केट में नया बकरा आ गया है। मार्केट में नया बकरा खस्सी है, खस्सी अंडू है। खस्सी है, खस्सी है। अब नया अंडू है वो। नहीं नहीं खस्सी चेक कर बकरा अंडू है भाई, खस्सी है। अल्हम्दुलिल्लाह भाई हमारी शॉपिंग हो चुकी है। ये टब्स, बेल्ट, खाना, भूसा और ये अनाज और वो रस्सी, वो भी ले लिए हम लोगों ने। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह भाई हमारी बकरों की खाने पीने की सब शॉपिंग हो चुकी है। अभी ये सब हम कार में डलवा देंगे और इंशाल्लाह आज रात में बकरों की पार्टी है भाई, पार्टी आज रात में। बकरों की हाँ चलो पार्टी करेंगे। चलो भाई जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। तो भाई हम अंदर आ चुके हैं क्लासिक गोट फार्म में। इंशाल्लाह सादिक भाई ने बहुत जद्दोजहद करके खोले। माशाल्लाह से फार्म पूरा खाली हो चुका है। हम हमारा बकरा लेने आए, फटाफट बकरे लेंगे और निकलेंगे इंशाल्लाह ताला। अल्हम्दुलिल्लाह भाई यहाँ से भी बकरे निकाल रहे हैं अपने इंशाल्लाह, यहाँ से लोड करके ये रहे हमारे बकरे। ये अभी लोड हो गए। मुदस्सिर भाई गाड़ी उल्टी लगाएंगे यहाँ पे ऐसी, फिर ये सारे चारों बकरे लोड हो जाएंगे इंशाल्लाह। भाई भूसा डाल रहे गाड़ी के अंदर थोड़ा।
भाई गाड़ी में डाल रहे, डालो फिरोज भाई। एक Alhamdulillah, loading process done. Now, next destination will be our Sayyid Saab house. सो मैंने क्या बताया था आप लोग को, सस्पेंस रिवील नहीं करूँगा। तो ये साल हमारे फैजल भाई के 4 बकरे माशाल्लाह, जो कि आप लोग ने देख लिया। अभी हम लोग निकल रहे हैं अंबरनाथ की तरफ। हम निकल चुके हैं हमारे घर के लिए टेम्पो में। मारूफ भाई बैठे हैं और उनके पीछे साथ में हैं हमारे माहिब भाई, और हम टेम्पो के पीछे पीछे ही चलाएंगे इंशाल्लाह। चलते हैं इंशाल्लाह घर पे। पब्लिक हम लोग निकल चुके हैं। देखिए हमारी जो बकरों की गाड़ी है अल्हम्दुलिल्लाह आगे चल रही है। शीश भाई ऑन ड्राइविंग सीट। कड़क भाई, कड़क कड़क कड़क। बकरा देखो क्या प्यारा है यार दो ना, ये हमारे सादिक भाई बकरों से बाहर रील देख रहे, रील देख रहे ए भाई इसमें अपन है भाई। सादिक भाई है। ए रुको देखिए भाई, ये ये वीडियो में हम लोग आए भाई। भाई बैक लो ये देखते क्या मसला क्या है। देखो अरे मोफिस भाई, नहीं आएंगे अभी आएंगे। ए मोहम्मद भाई, क्या बात है भाई, ये तो अलग ही एकदम क्या बोलते सादिक भाई। वीडियो देखते देखते पूरी गैंग हमारी रील पे आ गई है। भाई इज्जत में बात करो भाई, रील में आया है तुम्हारा भाई, रील में मैं भी ये बंदा तू बाद में आया भाई, मेरे को कम इज्जत मिलेगी सादिक भाई। मेरे बाद में तुम आए यार। सही है भाई, तुमने रील में नहीं देखे ना। मुदस्सिर भाई हमारे, ये ट्रेन जा रही है, फाटक बंद है इसलिए हम रुके हैं। हमारे मारूफ भाई बकरों के साथ, ऊपर माहिब भाई है, ये हमारे बकरे। अल्हम्दुलिल्लाह ट्रेन अभी जा चुकी है, तो अभी शायद फाटक खुलेगा। बाकी की पब्लिक हमारी यहाँ पे अंदर है बैठे हुए, हमारी गाड़ी पीछे। अल्हम्दुलिल्लाह भाई बकरे घर पे पहुँच चुके हैं, एक एक उतार रहे हम। बिस्मिल्लाह। पकड़ फराज, दूसरा बकरा उतर रहे। अल्हम्दुलिल्लाह। क्या बोल रहे हैं मुदस्सिर भाई? अल्हम्दुलिल्लाह बकरे देखकर तो बहुत खुश हो गया मैं, बहुत खूबसूरत है। जज़ाकल्लाह खैर भाई, जज़ाकल्लाह। मुदस्सिर भाई खुश हो गए तुम बकरे देख के? खुश है ना तुम मतलब अभी? भाई खुश है भाया। किधर चलने का? किधर चलने का? आजा भाई, किधर नहीं इसको बांध दो। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे चारों बकरे आ रहे हैं। चलो लेके आओ सीधा ऊपर। ओके अल्हम्दुलिल्लाह शिजा के बकरे आ चुके। शिजा किसके बकरे? अरे वाह माशाअल्लाह से शिजा के चारों बकरे आ चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। शिजा हाथ लगाओ, हाथ लगा ना, हाथ लगा। कुछ नहीं करते, कुछ नहीं करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह चारे बकरे आ चुके हैं। अल्लाह का करोड़ों एहसान। अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह से गाइस ये हमारे बकरे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये एक, ये दूसरा, ये तीसरा, और अल्हम्दुलिल्लाह वो चौथा। और ये हमारी शिजा, छोड़ दो उसको। ये हमारी शिजा बकरों को संभाल रही है। गाइस हमारे बकरे खा पी के एकदम अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे से सुकून में बैठे हैं। तो ये व्लॉग को इधर ही ख़त्म करते हैं।
इंशाल्लाह मिलते हैं फिर अगले व्लॉग में। टिल देन मेक मेमोरीज। अल्लाह हाफिज़। दुआ की दरख्वास्त।